राजू, किसी ने आपको दिल से याद किया है। राजू, किसी ने आपको दिल से याद किया है। राजू। दोस्तों, वीडियो देखने से पहले ये वाला काम ज़रूर कर लें। ये सब्सक्राइब लिखा है ना, काला काला SUBSRAB, ठीक है। इस पर एक बार टच कर लें तो ये इस तरह से घंटी आ जाएगी इसमें, और घंटी आने के बाद फिर इस पर एक बार टच करें और ये ALL पर क्लिक कर दें घंटी पर, ठीक है। उसके बाद में एक ऑप्शन इस साइड आएगा अंगूठे का निशान, तो इस पर भी एक बार टच कर ली तो इस तरह से ये भी काला हो जाएगा। दोनों चीज़ काली होना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों यहाँ पर टच करने के लिए। आप आगे वीडियो देखिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल रिंगफोर पर। आज हम आपको बताएंगे राजू नाम की रिंगटोन को कैसे डाउनलोड करना। राजू नाम के लोग खूबसूरत होते हैं, आकर्षक होते हैं, दोस्तों की मदद करने के लिए सबसे आगे रहते हैं और इनकी राशि तुला होती है। चलिए बताते हैं आगे की प्रोसेस। अब आपको जाना है क्रोम ब्राउजर में, यहाँ लिखना है RAJU राजू नाम रिंगटोन डाउनलोड सर्च करना है। इस तरह से रिंगटोन खुल के आ जाएंगे, यहाँ क्लिक करना है। राजू, किसी ने आपको दिल से याद किया है। राजू, किसी ने आपको दिल से याद किया है। राजू, किसी ने आपको दिल से याद किया है। राजू, किसी ने आपको दिल। इस तरह से रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।